फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मैं आशा करता हूँ आप सब सुस्त और मस्त होंगे। फ्रेंड्स, मैं आज आपको साइनस टैबलेट के बारे में बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, ये टैबलेट को यूज कैसे किया जाता है, इसको यूज करने से क्या बेनिफिट होता है, इसको किस किस लोगों ने इस टैबलेट को यूज कर सकते हैं, उसी के बारे में मैं फुल इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, आइए देखते उसको किस कंपनी ने मैन्युफैक्चरिंग किया है। दोस्तों देखिए दोस्तों, साइनस कंपनी को लिविन फार्मास्यूटिकल कंपनी ने मैन्युफैक्चरिंग किया है। दोस्तों उसका कंपोजिशन भी देख लेते हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों, उसका कंपोजिशन क्या है। दोस्तों पैरासीटामोल IP 500 mg है। फिनोल्फेरामाइन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg है। दोस्तों देखिए दोस्तों, क्लोरोफेनामाइल दोस्तों IP 2 mg है। उसका कंपोजिशन ये था। उसका कंपोजिशन दोस्तों, ये टैबलेट आप किस कंडीशन में यूज कर सकते हो। आपको बहुत ज़्यादा सर्दी हो गया है, नाक से पानी आ रहा है, बहुत ज़्यादा छींक हो रहा है, गले में दर्द हो रहा है, तेज बुखार है, आपका सिर दर्द कर रहा है, नाक से बहुत ज़्यादा पानी बह रहा है, सर्दी की वजह से नाक बंद होता जा रहा है, आँखों से बहुत ज़्यादा पानी बह रहा है, आँखों में इन्फेक्शन हो गया है। दोस्तों सिर भर दर्द कर रहा है, बॉडी में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, आपको तेज बुखार है, गले में दर्द कर रहा है। दोस्तों आपके शरीर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। दोस्तों इस कंडीशन में ये टैबलेट आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों बुखार के कंडीशन में भी ये टैबलेट आप यूज़ कर सकते हो। दोस्तों ये एक एंटी कोल्ड टैबलेट है। कोल्ड के कंडीशन में, जैसे कि सर्दी के कंडीशन में, ये टैबलेट आप यूज़ कर सकते हो। जैसे कि अभी ये वायरल फीवर के कंडीशन में भी आप यूज़ कर सकते हो। जैसे कि अभी बारिश का मौसम चल रहा है, आपको बहुत ज़्यादा सर्दी की वजह से, सर्दी से नाक से पानी आ रहा है, छींक हो रहा है, बहुत ज़्यादा कोल्ड हो गया है, कोल्ड सिम्टम के कंडीशन में ये दवाई आप यूज़ कर सकते हो। ये बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा, मतलब काम करेगा आपके बॉडी में। ये टैबलेट इस कंडीशन में आप यूज़ कर सकते हो। ये टैबलेट यूज़ कैसे किया जाता है। दोस्तों एडल्ट डोजेस ये टैबलेट दिन में 3 बार यूज़ कर सकते हो, सुबह, दोपहर और शाम को। ये टैबलेट यूज़ कैसे करेंगे, खाना खाने के बाद एक टैबलेट लेना है। सुबह खाना खाने के बाद एक टैबलेट, शाम को खाना खाने के बाद एक टैबलेट और रात को खाना खाने के बाद एक टैबलेट। 3 टाइम ये दवाई ले सकते हो। ये टैबलेट किस किस पेशेंट यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये टैबलेट प्रेग्नेंट लेडी भी यूज़ कर सकते हैं, सभी पेशेंट यूज़ कर सकते हैं, चाहे पीडियाट्रिक को छोड़ के, मतलब छोटे बच्चे को छोड़ के एडल्ट सब यूज़ कर सकते हैं। एडल्ट पेशेंट ये दवाई यूज़ कर सकते हैं। ये दवाई एडल्ट पेशेंट यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि प्रेग्नेंट लेडी भी ये दवाई यूज़ कर सकते हैं, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। ये दवाई जिनको पैरासीटामोल से एलर्जी है, जिनको पैरासीटामोल खाने से बॉडी में बहुत ज़्यादा खुजली होता है, एलर्जी कंडीशन में ये दवाई नहीं यूज़ ना करें तो अच्छा है। क्योंकि किसी को बहुत रेयर, मतलब 100 में 1% लोग को पैरासीटामोल से एलर्जी होता है। जिसको पैरासीटामोल से एलर्जी है, ये दवाई ना ले तो अच्छा है। ये था इस टैबलेट के बारे में, यूज़ कैसे करेंगे उसके बारे में जानकारी। आइए जानते हैं ये टैबलेट को खाने से क्या साइड इफ़ेक्ट होता है। जैसे कि आपको वोमिटिंग हो सकता है, उल्टियाँ लग सकता है, खाना ठीक से डाइजेशन नहीं हो सकता है, आपको पेट में दर्द हो सकता है ये टैबलेट को यूज़ करने से। ये टैबलेट एक स्ट्रिप में 10 टैबलेट आता है। देखिए दोस्तों, एक स्ट्रिप में 10 टैबलेट आता है। उसका पैकेजिंग ऐसा रहता है। देखिए दोस्तों, सिनारेस्ट जैसा पैकिंग किया है। दोस्तों साइनस नाम है, लेकिन सिनारेस्ट जैसा पैकिंग है। एक स्ट्रिप में 10 टैबलेट रहता है। उसका प्राइस देखिए 55 रुपीज़ पड़ता है। दोस्तों 55 रुपीज़ उसका प्राइस पड़ता है। ये दवाई आपको किसी भी फार्मासिस्ट के दुकान पर, मेडिकल शॉप पर मिल जाएगा। दोस्तों लाके यूज़ कर सकते हैं। ये था उस दवाई के बारे में जानकारी। दोस्तों किसी भी मेडिकल स्टोर पर ये दवाई आपको मिल जाएगा, लाके यूज़ कर सकते हैं। यूज़ कीजिए दोस्तों, और आपको यूज़ करने से क्या बेनिफिट हुआ तो कमेंट कीजिए। दोस्तों ये था साइनस टैबलेट के बारे में जानकारी। लिविन फार्मास्यूटिकल कंपनी का है। दोस्तों